हेलो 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 फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय अमेजिंग सा प्यारा सा चैनल फिजिक्स यूनिवर्स। आई होप यू आर ऑल फाइन एट योर होम एंड वी आर एंजॉयिंग दिस वीडियो लेक्चर्स। सो टुडे वी आर डिस्कसिंग अबाउट द टॉपिक फ्रॉम आईसीएसई बोर्ड स्टैंडर्ड 9 चैप्टर 3.4 न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। ओके, सो व्हाट इज द लॉ ऑफ मोशन, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ। ठीक है, सो इन दिस फर्स्ट लॉ देर आर सम क्वेश्चन अराउज दैट द हाउ कैन अ बॉडी गेट्स अ मोशन फ्रॉम रेस्ट। तो ये पहला एक सवाल हो गया कि भाई कोई भी अगर ऑब्जेक्ट है वो मोशन में कब आता है, कैसे आता है अगर वो पहले रेस्ट में था। देर इज अ सेकेंड क्वेश्चन ऑल्सो, इफ अ बॉडी इज इन मोशन, इज इन यूनिफॉर्म मोशन, देन हाउ कैन इट बी टर्न इन टू अ रेस्ट। सो क्लियरली वी कैन से दैट भाई कोई भी बॉडी है अगर रेस्ट पे है तो उस पर फोर्स लगाओ तो उसकी जो स्टेट है वो चेंज हो गई। सिमिलरली अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है, उसको हमें रेस्ट पे लाना है तो फिर क्या करेंगे, उस पर एक्सटर्नल फोर्स लगाएंगे। सो देर इज द फोर्स विच चेंजेस ऑब्जेक्ट्स स्टेट्स। ठीक है, ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट एग्जाम्पल एंड दैट इज द साइकिलिस्ट continuously giving effort on the cycle to be remain in the motion। इसका example अगर deeply देखा जाए तो first साइकिल इज इन रेस्ट पोजिशन, देन साइकिलिस्ट बाई एफर्ट गिविंग द फोर्स ऑन इट द साइकिल गेट्स इन मोशन एंड इन दैट मोशन साइकिलिस्ट हैव टू गिव कंटिन्यूस एफर्ट टू दैट साइकिल। क्लियर, सो अगर साइकिल को कंटिन्यूस मोशन में रखना है तो फोर्स लगाते रहना पड़ेगा। सिमिलरली अगर कोई लेबरर है वो लगेज को, लेबरर ब्रिंग लगेज टू द प्लेटफॉर्म, तो लेबरर कोई एक बार तो फोर्स लगा नहीं रहा कि भाई वो लगेज पहुंच जाए प्लेटफॉर्म तक, उसको क्या करना पड़ता है, कंटिन्यूसली द लेबरर गिव्स द फोर्स टू द लगेज एंड ब्रिंग टू दैट प्लेटफॉर्म। क्लियर, सो यहाँ पर कंटिन्यूस फोर्स है। अब क्वेश्चन होगा भाई व्हाई वी हैव टू अप्लाई कंटिन्यूस फोर्स टू द ऑब्जेक्ट टू गेट्स to continuous its motion, why? Because if we talk about cyclist example, then cyclist, we know that between road and tire there is a frictional force, so that frictional force which is opposite to the motion, which is always opposite to the motion, so if cyclist one time gives pedaling, then what happens after some distance covered, then the cycle will be at rest. But if we have to move that cycle continuous, then we have to give continuous force to that object. So that's the main importance of force. Clear? So here two aspects are this now, the body is in rest and we have to give its in motion, we have to change in its state into the motion,
देन वी हैव टू अप्लाई फोर्स एंड इफ दैट ऑब्जेक्ट the object will be remain in the motion, then also we have to give continuous force towards that object. So these are the two main aspects. Okay, now Newton's first law statement, agar uski baat kare, to there are two statements. First, if body is at rest, then it will remain at rest until and unless there will be no external force acted upon it. Clear? जो object rest पे है वो रेस्ट पे ही रहेगा, अगर हम उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना करें तब तक. ओके, एंड इफ अ बॉडी विल रिमेन इन मोशन अंटिल एंड अनलेस देयर विल बी नो external force acted upon it. So in these both statements, the force which we are talking about, at that force is net force, not equilibrium force. If on some object, if I am giving force from right hand side, same force will be given on that object from left hand side. Both forces are cancelling each other, so there will be no net force. So here we are talking about net forces. We have to give objects net forces. So if it is at rest, then it will come out to be in motion. And if it in motion, if we have to remain it in motion, so we have to give net force to that object here. Okay. Now these are the statements of Newton's first law of motion. Now we are talking about its law. Body remains at rest or continue its motion until and unless there is no external force applied on the body. That is the Newton's first law. Okay, now this Newton's first law indicates two main aspects. So there are two main factors about this law, and the first is first is definition of force. So if we want to change states of that object or if object is in motion, if we want to keep it in motion, then we have to apply force on it. Okay, so there is one example. If book displaced, then their head force
अप्लाइड ऑन इट, क्योंकि बुक अपने आप से ही तो नहीं घूम जाएगी, अगर उसको डिस्प्लेस करना हो, उसको अगर उसके पोजीशन चेंज करनी है, देन वी हैव टू अप्लाई फोर्स ऑन इट. क्लियर? सो ओके, अनदर एग्जांपल, दिस इज फर्स्ट एग्जांपल. नाउ अनदर एग्जांपल इज इफ वी वांट टू रिमेन साइकिल इन मोशन, देन वी कैप कंटिन्यूअस नेट फोर्स ऑन इट. क्योंकि साइकिल को अगर थोड़े पैडल लगाओगे तो थोड़ा डिस्टेंस कवर होके फिर वो रुक जानी है. अगर अच्छा थोड़ा डिस्टेंस क्यों कवर हुआ, क्योंकि वहाँ पर कंटिन्यूअस मोशन के अपोजिट फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा. सो ड्यू टू दैट फ्रिक्शनल फोर्स साइकिल कुछ डिस्टेंस कवर करके रुक जाएगी. इफ वी नो दैट देन इफ देर इज नो फ्रिक्शनल फोर्स देर, देन साइकिल विल कंटिन्यूअस इट्स मोशन, बिकॉज मोशन हैव नो रेजिस्टेंस ड्यू टू सम फोर्स. सो इन दैट पर्टिकुलर एग्जाम्पल, इफ सम हाउ आई मेक सम फ्रिक्शन लेस, सम लेस वैल्यू इन फ्रिक्शन, देन साइकिल हैव टू कवर सम मोर डिस्टेंस. अगर रोड है, रोड से जो साइकिल है वो थोड़ा ही डिस्टेंस कवर करेगी, क्योंकि रोड और टायर के बीच में फ्रिक्शन ज़्यादा होता है. बट अगर मैं कोई स्मूथ सरफेस लूँ, अगर RCC वाला कोई सरफेस लूँ, तो वहाँ पर फ्रिक्शन कम हो जाएगा. अगर फ्रिक्शन कम हो जाएगा तो साइकिल थोड़ा ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी कंपेरेटिव टू रोड. क्लियर? सो दैट इज़ द रोल ऑफ फ्रिक्शन फोर्स ऑल्सो. सो हमें कंटिन्यूस मोशन में रखने के लिए बाहर से फोर्स लगाना पड़ेगा, तो फिर क्या होगा, फ्रिक्शनल फोर्स और बाहर का फोर्स दोनों अपोजिट होगा, और फिर साइकिल उसी मोशन से चलने लगेगी, चलती रहेगी. सो दैट्स द कॉन्सेप्ट, एंड नाउ आई एम मूविंग ऑन टू सेकंड कॉन्सेप्ट, एंड दैट इज द ओके एंड दैट इज डेफिनेशन ऑफ इनर्शिया. यस, तो इनर्शिया का डेफिनेशन तो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ से ही बना हुआ है, ऐसा बोल सकते हैं कि भाई इफ बॉडी रिमेन्स एट रेस्ट एंड इफ इट इज इन मोशन, देन इट विल कंटिन्यू its motion, then it is called inertia. अगर rest पे है body तो rest पे ही रहेगा, और motion में है तो it will perform continuous motion. So इसको inertia बोलते हैं. Inertia means resistance, इसका simple meaning, inertia means resistance टू चेंज. वो चेंज होना चाहता ही नहीं है, वो जो है वैसा ही रहना चाहता है. सो रेजिस्टेंस टू चेंज इज इनर्शिया, इट इज अ शॉर्ट फॉर्म. ओके, नाउ एग्जांपल्स ऑफ दिस, तो आई कैन से फर्स्ट एग्जांपल ऑफ इनर्शिया इज बुक रेस्टिंग ऑन टेबल. जब तक कि फोर्स नहीं लगाओगे तब वो उसी टेबल पे रहने वाला है. अच्छा, बुक पे फोर्स तो लग रहा है बट फिर भी बुक नहीं डिस्प्लेस हो रही. क्यों? क्योंकि बुक पे जो फोर्स लग रहा है इट इज़ नॉट नेट फोर्स, बिकॉज बुक पे फोर्स लगेगा उसका वेट विच इज़ डाउनवर्ड डायरेक्शन. ऑन द ऑपोजिट बुक हैव नॉर्मल फोर्स विच इज़ ऑपोजिट टू द वेट, सो दैट्स वाई नेट फोर्स विल बी ज़ीरो देयर. तो फोर्स लग रहा है बट देर इज नो डिस्प्लेसमेंट, सो इट इज इन इनर्शिया वी कैन कॉल इट. ओके, नाउ सेकेंड एग्जाम्पल इफ वी आर
इन अ बस एंड बस सडनली ब्रेक्स. व्हाट हैपन्स? वी आवर अपर बॉडी विल मूव इन फॉरवर्ड डायरेक्शन बिकॉज जस्ट फोर्स इज एक्सर्टेड इन अ रिवर्स डायरेक्शन. सो आवर अपर बॉडी इज इन इनर्शिया रेजिस्टेंस टू चेंज. ड्यू टू दैट रेजिस्टेंस टू चेंज दे इट मूव इन अपर डायरेक्शन. बट आवर लोअर बॉडी विच आर द लेग्स एंड फीट दे आर नॉट मूविंग इन एनी डायरेक्शन. दे आर जस्ट मूविंग इन बस डायरेक्शन बिकॉज दे आर इन कॉन्टैक्ट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद द बस चेयर. क्लियर? So, in that another example, if we are in a bus and it is suddenly starts its motion, so kya hoga? If it is suddenly starts, then we move backward direction. Our upper body move backward direction. Why? Because of inertia. It doesn't want to change. So due to that force in a forward direction, our body will move upward, downward, backward direction. But our legs and feet are not in any motion because it is direct in contact with the bus. So the lower body is still moving with the bus. Clear? So only upper body is in inertia. So that's the example of inertia. Clear? So that's the topic we are discussed, that is the Newton's law, first law of motion. Clear? Thank you very much guys to listening my video lectures till the end. That means a lot to me. Thank you so much.